अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम है खिजर याद। चक नंबर 566 तो मैं आ रहा। एक हफ्ता हो गया दवाई लेना। मैनू बच्ची मेरी नू तकरीबन 3 महीने की दवाई डॉक्टरी दे दे के मैं बड़ा मजबूर तो थक चुका सी। नहीं सी खांसी से आराम आता ना उल्टी से, बल्कि साह रुकन लग गए। उस तो अलावा 10 रुपये मैनू बई जड़ा वाले हकीम मोहम्मद लियास साहब हैं, उस को चले जाओ। उत्थे आया अल्लाह माशाअल्लाह इसकी दवाई से 8 दिनों के अंदर बच्ची बिल्कुल मुकम्मल सेहतमंद हो चुकी है।